जेब ना हुआ ना लो थोड़ा सा सब बढ़ लेके आ रखना हैं। हाँ कीड़े नहीं है ये मछलियाँ हैं। ये देखिए वहाँ आइयों बुलबुले निकले हैं क्या, जिसमें एक जगह फिर है ना जमीन। पानी पी लेगी जगह। चलो भाई वहाँ पर आ जाओ। ओ नहीं तू ला डर है इससे मत खाए तो पानी है कोई आने जाकर ना इतना पानी ना पानी भी तो भर गए थोड़ा थोड़ा परा जा रहा था यहाँ ये टोया खाली था ये तो पानी ज्यादा हो रहा था। हाँ ये टोया खाली था पानी आ गया टोया ये शैतानी पुतले के बना इधर आजा वो इधर आजा।